इस रिमोट से भी टीवी के फुल कर दी है आवाज, और सेटअप बॉक्स से भी फिर भी कोई आवाज नहीं आ रही है। अब यहाँ पर मैंने स्पीकर भी चेक कर लिए हैं, दोनों स्पीकर बिल्कुल ठीक है। तो नमस्कार, स्वागत है आप सबका राजू टेक ब्लॉग में। आज की वीडियो दोस्तों होने वाली है एलजी के टीवी की रिपेयरिंग, जो कि साउंड प्रॉब्लम है। इसके स्पीकर भी मैंने चेक कर लिए हैं। अब इसमें प्रॉब्लम है दोस्तों सर्किट की, तो सर्किट को हम चेक करेंगे। अगर आपका कोई टीवी खराब पड़ा है या फिर आप टीवी रिपेयरिंग सीखना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही। तो सबसे पहले कोई भी टीवी, किसी भी कंपनी का टीवी हो, चाहे लोकल हो या फिर कंपनी का हो, किसी भी टीवी को रिपेयर करने के लिए उसके सेक्शन, आपको जो भी उसका सर्किट होता है उसको समझना बहुत जरूरी होता है। तो सबसे पहले हमारे प्रॉब्लम इसके अंदर साउंड की है। हमारा जो साउंड सेक्शन है वो कहाँ पर है पूरी किट में आप नए हैं तो पता नहीं चलेगा कि कहाँ पर है। तो देखिए, इसको पहचानने के लिए जहां से हमारे जो स्पीकर की वायर आती हैं, ये स्पीकर लगे हुए हैं, यहीं से साउंड आएगी। दोनों स्पीकर लगे हुए हैं, ये यहीं से साउंड आएगी। तो स्पीकर की जो जहां पर वायर है वही उसी के पास में एक हीट सिंक होती है। आईसियां इसकी अलग अलग टाइप की हो सकती हैं, ज्यादातर यही आती हैं लोकल टीवी में, और कंपनी के अकॉर्डिंग दूसरी आईसियां भी आती हैं। तो आपको यहीं से पता लग जाएगा कि कहां पर हमारा साउंड सेक्शन है। तो देखिए, साउंड सेक्शन हमारा दोस्तों ये किट है पूरी, और यहाँ से ये इतना साउंड सेक्शन है जहां पर भी हीट सिंक है। तो यहीं पर हमें चेकिंग करनी होगी, और चेकिंग करने के लिए हमें सबसे पहले इसकी सप्लाई को चेक करना होता है कि आईसी पर सप्लाई आ रही है या नहीं आ रही है। आईसी पर दोस्तों सप्लाई आ रही होती है तो हो सकता है आपकी आईसी खराब हो, आप आईसी को चेंज करके देख सकते हैं। लेकिन अगर आपकी आईसी पर सप्लाई नहीं आती है तो उसी को चेक करते हैं। साउंड प्रॉब्लम में सबसे पहले आपको स्पीकर चेक करने होते हैं, उसके बाद आपको आईसी की वोल्टेज चेक करनी होती है कि आईसी पर वोल्ट आ रही है या नहीं आ रही है। अगर आईसी पर वोल्ट आ रही है तो हो सकता है आपका कोई फिल्टर वगैरह, रेजिस्टेंस वगैरह या फिर आईसी वगैरह खराब हो। अगर नहीं आ रही होती है तो उस सर्किट को चेक करते हैं जहां से हमें ये सप्लाई मिलती है आईसी के लिए। तो चलिए, इसको कनेक्टर को हम निकाल देते हैं। ये स्पीकर का कनेक्टर है, इसको हमने निकाल दिया है। और इसका एक ये जैक होता है, क्योंकि किट हमें सीधी करनी होगी तो इसके जैक को भी हमने निकाल दिया है। ये डिकॉजिंग कॉइल का जैक है। तो इसके दोस्तों हमने प्लग को भी निकाल दिया। अब इसकी किट को कर लेते हैं उल्टा। यहीं पर हमें बोल्ट चेक करने होंगे। तो ये हमारा साउंड सेक्शन है। यहाँ पर ये हमारा दोस्तों एक मल्टीमीटर है। मल्टीमीटर को हमें 200 की रेंज में रखना होगा। दोस्तों, किसी भी टीवी में अगर आपको साउंड की आईसी के बोल्ट चेक करने हैं तो बोल्ट किसी भी टीवी में हो, कोई सी भी कंपनी का या लोकल टीवी हो, 20 से 30 वोल्ट आपको साउंड आईसी पर मिलते हैं। एक प्रोड हमें ग्राउंड में रख देनी होगी। मैं इसकी ये वायर लगा देता हूँ सप्लाई में। तो टीवी को पहले ऑन कर लेंगे और इस तरीके से आप वोल्ट चेक कर सकते हैं। इसकी दोस्तों आपको पता नहीं है कि कौन सी पिन पर इसके सप्लाई आई, या आपको नहीं पता है कि हमें वोल्ट कहां पर चेक करने हैं जो आईसी पर आएंगे, साउंड आईसी पर 20 से 30 वोल्ट। तो उसके लिए सबसे आसान तरीका है, ये किट को सीधी कर लीजिए। सीधी करने के बाद एक सप्लाई पर फिल्टर लगा हुआ रहता है जो कि 470 या 1000 एमएफ का किसी भी किट में हो, किसी भी कंपनी का, लोकल हो या कंपनी का हो, सारे ही सर्किट में, सारे ही किटों में लगा हुआ रहता है, सारे ही टीवियों में। तो यहाँ पर देखिए, ये साउंड सेक्शन है हमारा। ये फिल्टर दूसरी सप्लाई का है, जो पास में फिल्टर लग रहा है ये वाला साउंड सेक्शन के आईसी के, वही हमारा साउंड का फिल्टर है, जो मेन फिल्टर होता है जहां पर 20 से 30 वोल्ट आते हैं जो सप्लाई आएगी हमारी। तो इसी कंडेंसर के हमें पॉजिटिव पर वोल्ट चेक करने रहेंगे, और उसी की ट्रैक पकड़ के हमें पीछे को जाना होगा। तो चलिए, इसी कंडेंसर पर हम चेक कर लेते हैं। तो ये इसकी माइनस है इधर को, और इस साइड इसकी पॉजिटिव है। तो पॉजिटिव वाली पिन पर हम इसके वोल्ट चेक कर लेंगे। तो चलिए, ये हमने किट को उल्टा कर लिया है, और यहाँ पर ये साइड हमारी इसकी माइनस है, ऊपर को माइनस थी, ये फिल्टर लगा हुआ है हमारा, ये माइनस है और ये प्लस है। ये सबसे आसान तरीका है। फिल्टर पर सबसे पहले चेक कर लो, अगर आईसी पर आपके वोल्ट नहीं आ रहे हैं तो फिल्टर पर चेक कर लेते हैं। ये इसका प्लस आ गया। तो देखिए, यहाँ पर भी कोई वोल्ट नहीं दिखा रहा है। फिल्टर के जो सप्लाई का फिल्टर लगा हुआ है साउंड आईसी के, उस पर भी कोई वोल्ट नहीं आ रहा है किसी भी तरीके का। तो यहीं से हमें पीछे को ट्रैक चेक करनी होती है कि हमारी सप्लाई कहां से आ रही है। सबसे सरल तरीका यही रहता है कि फिल्टर की सप्लाई पॉजिटिव वाली हमें पकड़कर जानी है। तो ये देखिए, हमने कंडेंसर पर बोल्ट चेक किए हैं पॉजिटिव वाले पर, यहाँ पर कोई बोल्ट हमें नहीं मिल रहा है हमारे मल्टीमीटर में।
हमारे मल्टीमीटर में कोई बोल्ट नहीं मिल रहा है यहाँ पर। तो यहीं से हमें ये ट्रैक पकड़ के जानी होगी। यहाँ से ये ट्रैक गई इधर को, ये LG टीवी की सप्लाई है दोस्तों। यहाँ से ये जंपर लगा और जंपर लगने के बाद इसी ट्रैक को आप पकड़ लीजिए, ये यहाँ पर आ गई। और यहीं से ये यहाँ पर एक फिल्टर और लग रहा है, यहाँ पर भी हमें बोल्ट नहीं मिल रहे हैं। और यहीं से ये एक डायोड लगा हुआ है दोस्तों, एक डायोड यहाँ से ये पीछे को आया, ये इसका पॉजिटिव है। ये देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये चिन्ह बना हुआ है, तो ये इसका पॉजिटिव है डायोड का और ये इसका नेगेटिव है, यानी कि ये इसका कैथोड है और ये एनोड है। तो यहाँ पर चेक कर लेते हैं, क्योंकि डीसी यहाँ से बन जाती है, एसएमपीएस से तो एसी ही निकलेगी, एसी टाइप। तो यहाँ पर बोल्ट चेक करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों 13 से 14 वोल्ट आ रहे हैं यहाँ पर। और यहाँ पर डायोड के दूसरे सिरे पर हमें बोल्ट नहीं मिल रहे हैं, तो इसका मतलब ये डायोड हमारा खराब है। यहाँ से यहाँ को ये डायोड लग रहा है और यहाँ के बोल्ट मैं आपको चेक करा देता हूँ। ये इसका प्लस हो गया डायोड, माइनस वाले पर 13 से 14 वोल्ट हमें मिल रहे हैं। तो इसका मतलब ये हमारा जो डायोड है वो खराब है। ये डायोड लगा हुआ है दोस्तों, ये देखिए यहाँ पर। ये मैंने एक पुरानी किट में से डायोड निकाल लिया है। अब इसको लगा देते हैं, पुराना वाला रिमूव कर दिया और इसको लगा देते हैं अब दूसरे वाले को इसकी जगह। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने देखिए ये डायोड चेंज कर दिया है, सप्लाई नहीं जा रही थी। अब चेक करते हैं कि हमारी सप्लाई आ रही है या नहीं आ रही है। 27.5 वोल्ट हमें यहाँ पर मिल रहे हैं डायोड के पॉजिटिव पर, 13.5 वोल्ट हमें यहाँ पर आईसी पर मिलने लगे हैं। तो ये फॉल्ट हमारा जहाँ तक भी ये ओके हो गया होगा। अब चेक करते हैं इसको। हमने टीवी ऑन कर लिया है। अब देखिए स्पीकर का वायर लगा करके इसकी साउंड भी चेक कर लेते हैं। ऐसे करके थे आईने माँ, और इसकी साउंड भी एकदम ओके हो गई है हमारी। तो इस तरीके से आप फॉल्ट निकाल सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपके भी टीवी में साउंड की प्रॉब्लम है, स्पीकर भी ठीक है, या कोई सी भी कंपनी का आपका टीवी है, LG है या सैमसंग है या किसी भी कंपनी का, या लोकल टीवी है, CRT टीवी है, तो आप इस तरीके से फॉल्ट निकाल सकते हैं। सिर्फ टीवी के अंदर ही नहीं, आप डेक में या फिर किसी भी स्पीकर टावर में, वूफर में, किसी भी तरीके से दोस्तों इसी तरीके से आप साउंड का फॉल्ट निकाल सकते हैं। किसी भी सर्किट में, कोई भी ऑडियो सर्किट हो, आप इसी तरीके से फॉल्ट निकाल सकते हैं। आप इसी तरीके से चेक कर सकते हैं और ये फॉल्ट को फाइंड कर सकते हैं दोस्तों। इस फॉल्ट को ऐसे ही निकाला जाता है किसी भी कंपनी के टीवी को या फिर लोकल टीवी के फॉल्ट को। आई होप कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए